निकला करना है इसलिए साज दाज के पटाखा बन के बाहर घर से। मेरे सजने धजने से बड़ी प्रॉब्लम है ना आपको? हाँ हाँ, जेलस वुमन। हाँ हूँ मैं ब्यूटीफुल अपनी दादी की तरह, बनाया अल्लाह जी ने मुझे प्रिटी। जो भी कलर पहनती हूँ जचता है मुझ पे, बस एक पैरेट ग्रीन के अलावा। जेलस। माशाल्लाह बड़ी ढीठ लड़की है तू। ढीठ नहीं, मुस्तकिल मिजाज और मेहनती लड़की हूँ। मुझे यकीन है कामयाबी एक ना एक दिन मेरे कदम जरूर चूमेगी और तुम मेरा माथा चूमोगी। तेरी इस चुम्मा चाटी के चक्कर में ना हमारे 2 साल निकल गए, ना डॉलर आए और ना ही नेट पे तुझे देखने वाले बड़े हैं अभी तक।